ये देखें, आप लोगों को एक वीडियो अपडेट कर रहे हैं। ये देखें, ट्रेन चल रही है, कोई भी ड्राइवर नहीं है। देखें, सुबह को चल रही है। इस ट्रेन में इधर नंबर आ जाता लिखा हुआ सुबह को। वो उषा जी बैठी हुई हैं। उषा जी याद दिलाते हैं। अभी आप देखना स्टॉप है, आएगा तो खुद ब खुद ये जो है ना। और इधर हम हैं। थैंक यू वीडियो वॉच के। ये देखें आप लोग, ये देखें खुद ब खुद। ये देखें खुद ब खुद रहता है और गेट खुलेगा। ये देखें खुद ब खुद उन्हें आ गया ला।